नमस्कार, कोकिला किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ दूध का काढ़ा। हमने 1 कप दूध लिया है, भगोने में डाल देंगे। गैस ऑन करेंगे, दूध गर्म हो जाए। जब तक हमारा दूध गर्म हो रहा है, हम बताएं इसमें क्या लगेगा। हमारा 1 चम्मच अदरक है, आधे छोटे चम्मच गोल मिर्च है, 1 चम्मच सौंफ है, 2 लौंग है, आधा चम्मच हल्दी है। ये कितना भी सर्दी खांसी हुआ रहे, इस दूध को हम काढ़ा बनाकर पीते हैं तो हमारे सर्दी और खांसी में बहुत आराम मिलता है। ये हमारा दूध गर्म हो गया है। पहले हम डाल देते हैं हल्दी, अब डाल देते हैं अदरक, अब डाल देते हैं गोल मिर्च। अब ये हम डालेंगे 2 लौंग, फूल वाली लौंग है। इसमें हम डाल देंगे सौंफ। इसे हम कम से कम 15-20 मिनट खौलाएंगे। जैसे 1 कप दूध हमारा था तो उसमें आधा कप के बराबर हो जाना चाहिए। दूध हमारा अच्छी तरह से खौल जाए। देखिए हमारे दूध 10 मिनट से खौल रहे हैं। इसको खौलाते हुए 10 मिनट हो गया। देखिए दूध का काढ़ा बनकर तैयार है। अब इसे हम जिस कप से एक दूध लिए थे, 1 कप दूध, उसका 3 हिस्सा हो गया है ये। इसे आप सुबह ब्रेकफास्ट के बाद लें और रात में डिनर करने के बाद लें। आपके सर्दी और खांसी में बहुत आराम मिल जाएगा। इसे हम उसी कप में छान लेते हैं। ये हमारा दूध का काढ़ा बनकर तैयार है। देखिए हम 1 कप दूध लिए थे, ये आधा हो गया है खौलाते खौलाते। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए, लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। देखिए हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए और हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में।